वेलकम टू डीएम वर्ड। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं बलगमी खांसी को दूर करने और बलगम को निकालने का उपाय। दोस्तों, जिन लोगों के सीने में कफ बलगम जम जाता है तो इस समस्या से वो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और उन्हें काफ़ी हद तक खांसी होने लगती है, बलगम आने लगता है खांसी के साथ, और ये समस्या ज़्यादा लंबी हो जाए तो ब्लड भी आने लगता है, यानी कि फेफड़ों में इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है। तो दोस्तों, ऐसे में क्या करेंगे, किस तरह से आप इस समस्या से छुटकारा पाएंगे, तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके, और वीडियो को लाइक करें, घंटी वाला बटन ज़रूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ, ये है मेथी बीज। मेथी का आपको बीज लेना होगा। इसमें 1 चम्मच की मात्रा में बीज आपको लेना है 1 गिलास पानी में। तो फिलहाल 1 गिलास पानी में 1 चम्मच की मात्रा में आपको बीज डालना है, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा दोस्तों इसका प्रोसेस, किस तरह से आपको सेवन करना है, कितने समय सेवन करना है, और किस तरह से आप अपनी इस समस्या से छुटकारा पाएंगे, इसमें और कौन सी सामग्री इस्तेमाल करनी है। तो चलिए दोस्तों, 1 चम्मच बीज हमें इस तरह से डाल देना है। इसको इतनी देर भीगा रहने दें ताकि ये जो बीज हैं दोस्तों ये पूरी तरह नीचे बैठ जाएंगे, खुद से बैठ जाएंगे। फ़िलहाल दोस्तों आपको मैं रिव्यू के लिए बता देता हूँ किस तरह के ये आपके बीज इस तरह से आप भिगो दें। ये उसके बाद दोस्तों थोड़ा फूल जाएं, उसके बाद आपको ये थोड़ा गर्म कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह से जब आपके ये बीज पूरी तरह खुद से बैठ जाएंगे तो आप समझ लेना कि दोस्तों ये पूरी तरह फूल चुके हैं। उसके बाद आपको लगभग आधा घंटे के बाद इसे उबालना है। उबालने के बाद दोस्तों अब इसका काढ़ा तैयार होगा। चलिए दोस्तों, हम इसे सबसे पहले उबाल लेते हैं। उबालने के बाद आपको बताते हैं कि इसमें कौन सी सामग्री और मिक्स करनी है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसे उबलने के लिए रखा था, अब ये पूरी तरह उबल चुका है। उबलने के बाद इसका पानी जो है लगभग आधा गिलास बचेगा। तो आप इस पानी को जो है दोस्तों छान लें। छान कर दोस्तों इसमें आपको एक सामग्री का और का इस्तेमाल भी करना होगा। तो चलिए दोस्तों, हम इसको छान लेते हैं। अच्छी तरह छान कर इसमें हमें एक सामग्री का और इस्तेमाल करना है, जैसे कि हम आपको बता चुके हैं दोस्तों। तो चलिए जानते हैं अगली सामग्री क्या है दोस्तों। तो वो है दोस्तों आपका हनी, यानी कि दोस्तों शहद आपको इसमें डालना होगा। तो शहद इसमें कितना डालना है, याद रखें दोस्तों, शहद इसमें आपको डालना है 1 चम्मच की मात्रा में। 1 चम्मच की मात्रा में हम इसमें शहद डाल देते हैं, और प्योर हनी होना चाहिए दोस्तों, यानी कि प्योर शहद आपका होना चाहिए, जिससे दोस्तों आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। अगर इसमें दोस्तों अगर आपकी चीनी वगैरह मिली हुई ना हो, क्योंकि बहुत सारे लोग नकली शहद दे देते हैं, तो ऐसे में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आप ट्रस्टेड शहद का इसमें इस्तेमाल करें। और दोस्तों दूसरी चीज़ ये है, इसका इस्तेमाल आपको रोज़ सुबह खाली पेट करना है, जिससे बलगमी खांसी आपकी तुरंत ठीक हो जाती है और बलगम पूरी तरह से निकल जाता है। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो पसंद है और लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।